अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज की वीडियो में टोयोटा कैमरी गाड़ी है जी, 2019 मॉडल है दोस्तों। इस गाड़ी का मसला ये है कि इसका इंजन जो है वो मिसिंग कर रहा है, वाइब्रेट कर रहा है इंजन। तो देखते हैं कि इसमें क्या मसला है। और इसकी जो चेक लाइट है वो भी ऑन है। तो इस वीडियो में हम इस मसले का हल करेंगे और इसको डायग्नोस करेंगे। देखेंगे कि इसकी चेक लाइट जो है वो क्यों ऑन है और इंजन की जो पावर है वो भी सही नहीं है और इंजन जो है मिसिंग भी कर रहा है। रोड पे गाड़ी को चलाएं तो जो पावर होनी चाहिए एक्सीलेटर देने से, जिस तरह गाड़ी को निकलना चाहिए, वो इसमें पावर नहीं है। तो हमने ये देखें गाड़ी को स्टार्ट किया है तो चेक लाइट इसकी आप देख सकते हैं, ये राइट साइड पे है जो, और इसकी टायर प्रेशर वाली लाइट भी ऑन है। उसके साथ ही बिल्कुल चेक लाइट है, तो आप देख सकते हैं कि वो ऑन है। हमने गाड़ी को स्टार्ट किया, हालांकि उसको इस टाइम बंद होना चाहिए। तो जी सबसे पहले हम कंप्यूटर की मदद से इसको डायग्नोस करते हैं। इसको हमने कंप्यूटर जो है केबल उसको कनेक्ट किया और देखते हैं कि कंप्यूटर हमें क्या कोड बताता है चेक इंजन के कि क्या मसला है। तो गाड़ी जो है जी बहुत ज़्यादा नहीं चली हुई है, बिल्कुल न्यू गाड़ी है, 2019 मॉडल है ये, और 2GR इसका इंजन है। उम्मीद करता हूं दोस्तों अगर आप वीडियो को मुकम्मल देखते हैं तो आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अब जी हमने इसका जो कंप्यूटर है इसको कनेक्ट किया है गाड़ी के साथ। तो इसमें इसका जो है मॉडल नंबर वगैरह वो सब कुछ देना होता है, वो मैं देता हूं। तो दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं या पुराने हैं लेकिन आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन को ऑन कर लें ताकि आपको आइंदा नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि मैं इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियोस जो है बनाता रहता हूं। तो जी ये हमने इसमें इसका जो मॉडल होता है वो दिया है और इसका जो कोड वगैरह होते हैं वो हमने, और इसका जो एयर होता है कि किस साल में ये बनी है गाड़ी, वो सब कुछ इन्फॉर्मेशन इसको देनी होती हैं, वो दी हैं। तो ये देखें उसके बाद इसका तमाम जो है डाटा लिस्ट वो सामने आ गया है। तो हमने अब इंजन जो है चेक लाइट ऑन है तो इंजन पे ओके करके इंजन का जो है डीटीसी करना है, इंजन का ट्रबल कोड वगैरह जो है वो मालूम करना है। तो ये देखें जी हमने उस पर ओके किया है। तो अभी इसमें जो भी इसके कोड होंगे वो सामने आ जाएंगे। हाँ तो दोस्तों ये देखें इसके काफ़ी ज़्यादा जो है कोड वो सामने आ चुके हैं। ये आप अगर पढ़ना चाहें तो आसानी से पढ़ सकते हैं। इसके मिसफायर, ज़्यादातर मिसफायर का ही मसला है इसमें। ये देखें सिलेंडर 1 और उसके बाद 4 और 6 और इंजन स्टाइल हिस्ट्री वगैरह, और उसके बाद आइडलिंग का जो मसला है, ये सारा जो मसला है जी इसमें बिल्कुल एक ही मसले की वजह से है कि इसमें इंजन में जो मिसिंग हो रही है उसी की वजह से है ये। तो दोस्तों आप ये देखें गाड़ी 10,000 और 155 किलोमीटर जो है चली हुई है। तो अगर हम इसकी जो डायग्नोस की ऐसे ये कोड आए हैं इनको क्लियर करें तो चेक लाइट जो है ऑफ हो जाती है, लेकिन कुछ देर स्टार्ट करने के बाद ये दोबारा ऑन हो जाती है। तो दोस्तों अगर गाड़ी इस तरह नहीं चली हुई है तो आप आसानी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि इसका क्या ख़राब होगा, क्योंकि स्पार्क प्लग वगैरह जो हैं वो तो इतनी जल्दी ख़राब नहीं होते हैं। तो ये देखें जी, ये देखें इसकी जो आरपीएम वाली सुई है वो भी खुद ब खुद ऊपर नीचे हो रही है। इसका जो आरपीएम है वो भी एक जगह पे सही तरह से नहीं रुक रहा है और एक्सीलेटर देने से बिल्कुल इंजन जो है वो वाइब्रेट कर रहा है, उसकी पावर भी नहीं है। तो यह जी अब हम इसको क्लियर करते हैं और क्लियर करने के बाद मैं आपको इंजन भी दिखाता हूँ बाहर से कि इंजन जो है वो किस तरह से वाइब्रेशन कर रहा है। ये देखें चेक लाइट अब ऑफ हो चुकी है क्योंकि मैंने क्लियर किया है कंप्यूटर की मदद से, लेकिन दोबारा स्टार्ट करने की बाद जो है चेक लाइट वो दोबारा ऑन हो जाती है। तो इसका मतलब यही है कि इसमें मसला तो कोई है। तो मसला ज़ाहिर है, अब ये हमें इसका कंप्यूटर जो है वो मिस फायर बता रहा है। तो जी ये अब हम चेक करेंगे कि ये मिस फायर किस वजह से है, पेट्रोल की वजह से है या कि इसके जो स्पार्क प्लग हैं उनकी वजह से है या इसके इनटेक में कोई मसला है। तो जी दोस्तों ये हमने इस वीडियो में चेक करना है। तो देखते हैं कि इसमें क्या मसला है जी। ये देखिए मैं आपको बता दूं कि ये देखें एक्सीलेटर देने से इंजन की आवाज़ जो है वो भी इसी तरह की है कि सही नहीं है और इंजन वाइब्रेशन कर रहा है। ये दोबारा इसकी चेक लाइट जो है वो ऑन हो चुकी है और दोबारा से इसके जो कोड हैं वो देखें वो भी दोबारा से आ चुके हैं।
इस तरह जी हमें अंदाज़ा हो गया कि न्यू गाड़ी है ये, तो इसके जो स्पार्क प्लग हैं वो तो ख़राब होने से रहे, और इसकी जो इग्निशन कॉइल वगैरह हैं अगर वो भी ख़राब हो तो फिर भी मिसफायर ही आती है। तो जी इसका इग्निशन कॉइलें भी 10,000 किलोमीटर पे तो वो भी ख़राब नहीं हो सकती हैं, बिल्कुल न्यू गाड़ी है ये। मैं अभी आपको इसका जो इंजन की लुक है वो दिखाता हूँ। ये देखें इंजन अभी स्टार्ट है और ये देख सकते हैं आपके किस तरह से वाइब्रेशन कर रहा है। ये देखें जी, आप आसानी से देख सकते हैं कि इंजन किस तरह से हिल रहा है। ये देखने में इस तरह वाइब्रेशन कर रहा है, और जब इसको एक्सीलेटर देते हैं या हम रोड पर ड्राइव करते हैं तो इसकी पावर जो है वो भी बहुत कम है। बिल्कुल इंजन गाड़ी जो है चलती नहीं है, रोड पे बहुत आहिस्ता से चलती है, पावर ही नहीं है गाड़ी में। ये देखें, ये भी आप देख रहे हैं, और इंशाल्लाह बाद में हम जब इसको हल कर लेंगे इसकी जो प्रॉब्लम है उसके बाद भी आप देखना कि किस तरह इंजन रिलैक्स होगा। ये देख सकते हैं जी आप। हाँ तो दोस्तों मेरे ख़्याल में इसके जो इग्निशन कॉइलें जो हैं वो भी सही हैं, और इसके स्पार्क प्लग वगैरह भी सही होंगे, उनको चेक करने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहले इसके जो फ्यूल इंजेक्टर हैं जी मैं उनको देखूँगा, उनको खोलूँगा। मेरा ख़्याल है कि वही ख़राब होंगे, क्योंकि फ्यूल इंजेक्टर अगर पेट्रोल आप सही यूज़ ना करें, कोई गंदा पेट्रोल हो या पुराना पेट्रोल हो, तो उससे फ्यूल इंजेक्टर जो हैं वो बंद हो जाते हैं या उनमें कचरा आ जाता है, तो उसी की वजह से ये मिसिंग होती है। और कंप्यूटर की मदद से भी जो हमने चेक किया है तो वो भी हमें यही बता रहा है कि इंजन मिसफायर है। और अगर इंजन का प्रेशर जो है, इंजन का जो कंप्रेशन होता है, पिस्टन का जो प्रेशर होता है वो भी कम हो तो फिर भी यही मसला बताता है। लेकिन वो आप या हम वो इस टाइम सोच सकते हैं जब एक गाड़ी पुरानी हो या इंजन पुराना हो। तो इसीलिए दोस्तों इस गाड़ी के बारे में ये जहन में लाना कि इसके स्पार्क प्लग ख़राब होंगे या इग्निशन कॉइलें ख़राब होंगी या इंजन का प्रेशर जो है, रिंगों का प्रेशर वो ख़राब होगा, तो वो तो नहीं आ सकता दिमाग में, क्योंकि न्यू गाड़ी है तो इसके सिर्फ फ्यूल इंजेक्टर का ही मसला होगा। तो इसके फ्यूल इंजेक्टरों को अब हम खोलते हैं और उनको क्लीन करके दोबारा हम लगाएंगे, क्योंकि तब्दील भी करने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल न्यू गाड़ी है, वो बिल्कुल ख़राब भी नहीं हो सकते हैं। तो इस वीडियो में हम उनको खोलते हैं और फिर उनको मैं आपको दिखाता हूँ कि उनकी किस तरह की कंडीशन है। तो दोस्तों अच्छी तरह से समझने के लिए वीडियो को मुकम्मल देखें, और अगर आपको किसी बात की समझ नहीं आती है तो आप कमेंट्स में पूछ सकते हैं, आपको फ़ौरी रिप्लाई किया जाएगा। और मुकम्मल काम की वीडियो मैं इसलिए नहीं बनाता हूं कि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाती है, तो फिर आप दोस्त जो है मुकम्मल वीडियो को देखते नहीं हैं। तो इसीलिए मैं साथ के साथ आपको बता देता हूं ताकि आपको अच्छी तरह से समझ आ जाए कि क्या हम इस वीडियो में कर रहे हैं और या इसका कोई और हिस्सा भी है। तो इसके जी इस वीडियो में हम इसकी ये देखें थ्रॉटल बॉडी जो है ये हमें खोलनी पड़ेगी। V6 ये इंजन है, 2GR इसका नाम है और 3500 सीसी है। ये नया इंजन है, ये पुराना इंजन जो है उसकी जो शक्ल है वो देखने में तो इसी तरह की है, लेकिन पार्ट्स जो हैं इनके बिल्कुल एक जैसे नहीं हैं। तो सबसे पहले हम इसकी थ्रॉटल बॉडी जो है ये हटाएंगे हम, और उसके बाद जी इसका जो मैनीफोल्ड है, इनटेक मैनीफोल्ड जो है वो भी हमें हटाना पड़ेगा, क्योंकि V6 इंजन है तो इसके 3 जो इंजेक्टर होते हैं फ्यूल इंजेक्टर वो अंदर की तरफ होते हैं, जो कि इसके नीचे आते हैं मैनीफोल्ड की, और जो 3 है वो आप बाहर से ही खोल सकते हैं। अगर आप कंप्यूटर की मदद से जब डायग्नोस करते हैं तो वो कोड कुछ इस तरह का है कि वो बाहर की तरफ वाला इंजेक्टर हो, अंदर की तरफ राइट साइड पे इसकी जो है बैंक 1 होता है, यानी कि मिस फायर अगर बताता है सिलेंडर 1 है तो वो अंदर की तरफ है, और अगर 2 बताता है तो वो बाहर की तरफ है, फिर आप बाहर से ही खोल सकते हैं। और उसके बाद 3 फिर अंदर की तरफ आता है और 4 बाहर की तरफ आता है, यानी कि अगर 2 और 4 और 6 नंबर बताए तो फिर वो बाहर की तरफ ही होता है, आपको मैनीफोल्ड खोलने की ज़रूरत नहीं है। लेकिन मैंने इसके तमाम जो इंजेक्टर हैं वो खोले हैं, क्योंकि मैं सब के सब को ही एक दफ़ा साफ़ करके लगाऊंगा तो इंशाल्लाह हमारा काम बिल्कुल ओके होगा। तो ये देखें जी हमने इसके इंजेक्टर जो हैं वो खोल दिए हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि ये कितने गंदे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने इसका जो मैनीफोल्ड है उसको खोलने के बारे में मुकम्मल नहीं बताया है,
अगली वीडियो में हम इसके जो मैनीफोल्ड है उसको खोलने का तरीका और किस तरह से उसको स्टेप बाय स्टेप खोलते हैं, किस जगह पे उसके जो नट बोल्ट्स वगैरह लगे हुए होते हैं वो बताएंगे। इस वीडियो में मैंने वो शॉर्ट कर दिया है क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबी हो जानी थी। तो ये देख सकते हैं जी आप, इसके जो इंजेक्टर हैं वो बिल्कुल आगे से बंद हुए हैं, बिल्कुल सुराख आगे से ये देख सकते हैं आप, नज़र नहीं आ रहे हैं, उनमें से बिल्कुल पाउडर सा निकला हुआ है। हाँ तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगली वीडियो में हम इनके फ्यूल इंजेक्टर को ये देखें साफ़ करेंगे। कुछ इस तरह से मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह से आप इन इंजेक्टर को आसानी से साफ़ कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको पसंद आई होगी। वीडियो को लाइक करना ना भूलें, कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर करें। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। ये देखें, ये इसका फ्यूल इंजेक्टर है, इस पर इसका नंबर वगैरह भी लिखा हुआ है। और जी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।